हेलो एवरीवन, टुडे वी विल लर्न फोनिक साउंड ऑफ यू। आज मैं आपको फोनिक साउंड क्लियर करूंगी। पिछले वीडियो में मैंने ए ई आई ओ यू में ए ई आई ओ रीड करवाए थे। सारे वर्ड्स आपने राइट डाउन किए होंगे शायद। मैं आपको आज पूरा यू साउंड कंफर्म करूंगी। यू साउंड से कितने लेटर्स बनते हैं, कितने वर्ड्स बनते हैं, काफ़ी बनते हैं, लेकिन यहाँ पे जितने सफिशिएंट लिखे हैं वो मैं आज रीड करती हूँ। स्टार्ट करती हूँ वन बाय वन। साउंड स्टार्ट है फ्रॉम यू जी। यू जी का साउंड है अग, यू जी अग। डी यू जी डग। एच यू जी हग। जे यू जी जग। एम यू जी मग। आर यू जी रग। पी एल यू जी plug. Now UN un. UN का साउंड है अन। BUN bun. FUN fun. GUN gun. NUN none. RUN run. SUN sun. Now UC का साउंड है अक। CH का साउंड होता है च, चक। CL का साउंड है क्ल, क्लक। D का साउंड है ड, डक। L का साउंड है ला, लक। PL का साउंड है प्ल, प्लक। ट्रक, TR ट्र, ट्रक। नाउ UMP अम्प। CLUMP clump। DUMP dump। HUMP hump। JUMP jump। LUMP lump। TRUMP trump। आई होप कि आपको ये मेरे वर्ड्स जो मैंने आपको समझाए हैं या फिर यू से साउंड से रिलेटेड जो वर्ड्स बने हैं मैंने यहाँ राइट डाउन किए हैं, या फिर बुक में जो राइट डाउन हैं वो आपने राइट कर लिए होंगे। अब मैं ये कुछ पिक्चर्स यहाँ पर हैं, इन पिक्चर से आपको साउंड फॉलो करूँगी। आप भी इसको फॉलो कीजिएगा और बच्चों को स्पेशली पिक्चर से ही आप फॉलो कराइएगा। जो आपके पास बुक हो उससे या फिर इससे रिलेटेड आप पिक्चर्स बनाइएगा, उससे बच्चों को आइडेंटिफाई कराइएगा तो बच्चों को अच्छे से समझ में आ जाता है। मैं एक बार फिर से कहूँगी, यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा, जिससे कि मैं इसकी स्पेलिंग्स आपको, अगर इनकी स्पेलिंग्स नहीं आ रही हैं, कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट लिख के दे सकते हैं। मैं इनकी स्पेलिंग्स के मीन्स भी बता दूंगी। अभी मेरे पास वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं सिर्फ इनके साउंड आपको लर्न करा रही हूँ। स्टार्ट करती हूँ। गन, GUN गन। NUN नन। SUN सन। HUG हग। PLUG प्लग। DUCK डक। PLUCK प्लग। यहाँ पर है ये प्लग और ये है प्लग। प्लग मीन्स तोड़ना। TRUCK ट्रक। मैं जो भी साउंड पढ़ाती हूँ या फिर मैंने आपको रीड करवाए हैं या समझाए हैं, उनके सबके मैंने रिवीजन किए हैं, तो एक बार मेरे साथ फिर से रिवीजन करेंगे। स्टार्ट करती हूँ। UG अग। DUG डग। हग। जंप। मग। रग। प्लग। नाउ अन। वन। फन। गन। नन। रन। सन। नाउ अक। चक। क्लक। डक। लक। प्लक। ट्रक। अम्प। क्लम्प। डंप। हम्प। जंप। लंप। ट्रम्प। इन सभी के कुछ ना कुछ मीन्स हैं, वो मैंने अगली वीडियो में बनाए हैं। यदि आप मुझे कमेंट करेंगे तो आप यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिएगा, क्योंकि इन सब के जो मैंने वीडियोस बनाए हैं
वो आप तक नोटिफिकेशन जल्दी ही पहुंच जाएगा। थैंक यू वॉचिंग माय वीडियो। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है या आपकी मेरा समझाने का तरीका बेटर लगा है, कुछ भी प्रॉब्लम हो, साउंड प्रॉब्लम है या कोई भी प्रॉब्लम हो, तो आप कमेंट लिख के बता सकते हैं। थैंक्स वंस अगेन, हैव अ नाइस डे।